बैकफायर बहुत ज़्यादा कर रही है, बहुत ज़्यादा। ओह माय गॉड यार। वेदर और आज का कंडीशन ना बहुत ही अच्छा है। लास्ट टाइम जब ये निकला था तभी बहुत ही ज़्यादा धूप था और मतलब चलाने को नहीं हो रहा था गाड़ी, लेकिन यार आज के दिन मौसम भी बहुत ही अच्छा है। तो इसी बात पे यार एक लाइक कर दो यार, वीडियो को दबा दो, और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब वाला जो बटन है ना उसको दबा दो, और बाजू में जो बेल का आइकॉन है उसके ऊपर मतलब जो करके मारना है मार लो और उसको दबा दो। जो ZX10R की बात कर रहा था वो ये है। ओहो क्या साउंड दे रहा है। बैकफायर बहुत ज़्यादा कर रही है, बहुत ज़्यादा। इसमें वो सब क्विक शिफ्टर वो सब कुछ नहीं रहेगा? नहीं, क्विक शिफ्टर में बाकी ट्रैक्शन कंट्रोल है और अपना ये पावर मोड है, बाकी रॉ ही अच्छा लगता है यार। हाँ। तो फाइनली गाइस ये अपने पास ZX10R 2000 कितना 15 ना 14 एडिशन है। जस्ट लुक एट दिस ब्यूटी यार, बहुत सही लग रही है ना यार, मेरे को पर्सनली बहुत ही अच्छी लगी है। तो देखते हैं, देखो इसके अंदर लगा है स्लिप ऑन लगा है एरो का, लेकिन स्लिप ऑन भी ZX10R में बहुत ही लाउड रहता है यार। हाँ बाकी सब देख ही सकते हो, जो एसेंशियल एक्सेसरीज लगी रहती हैं बाइक में, सुपर बाइक में, वो सब लगा हुआ है। तो आपको अभी एक राइड पे लेके चलेंगे। दिस कुड बी नॉट श्योर, सब पता चलेगा, बट दिस कुड बी माय नेक्स्ट सुपर बाइक। तो बाकी देखते हैं। पीछे का टेल टाइट दे फ्रेंची का पूरा लगा है। एग्जॉस्ट का एक बार नोट सुनाता है। स्लिप ऑन भी इतना लाउड है यार। मेरे पास स्लिप ऑन लगा, लेकिन बहुत ही एक्सट्रीम लग रहा है, बहुत बैक फायर इतना सही मारा। अभी चलाते टाइम आपको नोटिस होगा जो बैक फायर का आवाज़ आ रहा है। तो वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलो अभी अपना टाइम आ गया ZX10R। इसके लिए थोड़ा कैमरा एडजस्ट करना पड़ेगा। ओहो हो।
गॉड यार मैंने इसके पहले स्टॉक ZX10R चलाया था यार, बट यार ये कुछ अलग ही है। कंपैरिजन होने वाला है ZX10R बेसिस अपना Z900 में। कौन से लाउडेस्ट है यार, मेरे को लाउड तो बहुत ज़्यादा ये लग रही है। इसके अंदर स्लिप ऑन लगा है लेकिन टूरिंग बहुत ज़्यादा हुई है इसके अंदर। तो एक बार तो करते हैं एक बार फिर। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दो यार। बहुत ही ज़्यादा लाउड है। तो ये रहा ZX10R का साउंड था। तो दोनों में बता सकते हो, पहले उसका साउंड बताओ कैसा लगा आपको एरो का। कंफर्टेबल लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि मस्त सोफे पे बैठा हूँ और मैं राजा हूँ। ZX10R तो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है यार। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। चलो मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो के साथ में। टिल देन चलो बाय, टेक केयर।